हुआ बालवीर कि तुम आ गए? हमें तो लगा था कि तुम आओगे ही नहीं। सबसे पहले मैं तुम सब बच्चों को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं देना चाहता हूँ। दोस्तों, आप सबने मुझे यहाँ होली खेलने के लिए बुलाया है। आपने बुलाया और आपका बालवीर आप सबके साथ होली खेलने के लिए आ गया। खेलना चाहता हूँ मैं होली सब बच्चों के साथ, हो जाए नटखट पर ही रंगों की बरसात। वाह बालवीर, मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रही थी कि तुम आओगे तभी मैं होली खेलूंगी, क्योंकि तुम हो कि बाकी बच्चों के साथ होली बना रहे हो, मेरी परवाह ही नहीं है तुम्हें। ये मेहर क्यों नहीं दिखाई दे रही है? कहाँ है वो? सुबह से उसे मेरे साथ होली खेलनी है और अब जब मैं आ गया हूँ तो पता नहीं वो कहाँ चली गई। अरे ले, तू यहाँ खड़ी है, चल बालवीर के साथ होली नहीं खेलनी तुझे? नहीं है? मैं कब से वेट कर रही थी कि बालवीर आएगा तभी मैं होली खेलूंगी, लेकिन उसने तो मेरे बगैर ही होली खेलना चालू कर दिया है। मेहर, बालवीर के लिए सब बच्चे एक समान है, समझा करना। और सिर्फ किसी बच्चे को उसके साथ होली खेलने के लिए मना थोड़ी ना कर सकता है। मैं कुछ नहीं जानती, मुझे अब बालवीर के साथ होली नहीं खेलनी। बस यही सही मौका बालवीर जी को अपना दोस्त बना लेने का, उन्हें अपने टीम में लेने का। बॉस, होली में तो दुश्मन भी दोस्त बन जाते हैं। सही कहा तुमने। किसने बॉस, मैंने या उसने? अरे दोनों ने रे। मारा क्यों मुझे? मैं तो कलर मांग रहा था जो कलर मैं बालवीर पे लगा सकूं और उसके साथ होली खेल सकूं। कलर देना कलर। सॉरी बॉस, सारा कलर तो हमने दूसरों पे डाल के खत्म कर दिया। अब बालवीर जी को कौन सा रंग लगाओ? होली है। अब ये रंग जाकर मेहर की थाली में मिला देता हूँ, बस और कुछ ही क्षण है बाकी तुम्हारे पास बालवीर, मना लो जितनी मनाना चाहते हो होली। ये पोटली मेरी है, ये पोटली मुझे दो। तुम्हारी थी, अब ये मेरी है। नहीं, ये मेरी पोटली है। चुप, नहीं मेरी पोटली है, छोड़ो छोड़ो मुझे। मेरी पोटली मुझे दो, नहीं मेरी पोटली, मुझे मेरी पोटली दो। अरे कैसे खड़े रहो चुपचाप, इसमें वो रंग है जो मुझे बालवीर पे लगाना है। अरे तो बेवकूफ, बॉस भी तो बालवीर को रंग लगाने जा रहे हैं ना। अच्छा, अरे तो पहले बताना चाहिए था ना। छोड़ो मेरे हाथ, अब मैं भागूंगा। रंग लगाए बालवीर को मेहर या ये शैतान बच्चा, है क्या फर्क पड़ता, अंत में काम तो बालवीर का ही तमाम हो रहा है। नमस्ते बालवीर जी, हैप्पी होली। होली मुबारक। क्या मैं आपके साथ होली खेल सकता हूँ? हाँ क्यों नहीं, होली में
तो दुश्मन भी दोस्त बन जाते हैं। अब उड़ेंगे इस रंग से सब बच्चों के चेहरों के रंग। रुको मोंटू। कहीं मेरा शक सच में तो नहीं बदल गया? कहीं उस बेवकूफ तौबा तौबा ने उस जादुई रंग की पोटली को खो तो नहीं दिया? या फिर बालवीर ने उसे पकड़कर पहचान तो नहीं लिया? अगर ऐसा है तो मुझे जल्द से जल्द सच का पता लगाना चाहिए। तुम मुझे रंग नहीं लगा सकते। क्यों? क्योंकि ये रंग तुम्हारा नहीं है। लगता चल क्या पता बालवीर को मेरे बारे में? नहीं बालवीर जी, ये रंग भी मेरा और ये पोटली भी मेरी है। झूठ। ये रंग उस बच्चे का है। रुको केवल, रोहित, यस, उस बच्चे को लेकर आ। एक मिनट भाई, घूम जा। थैंक यू। गया पकड़ा मैं, अब करूं क्या? क्या करूं मैं? नहीं नहीं, ये पोटली तुम्हारी है ना? बताओ, ये पोटली तुम्हारी है ना? हाँ, ये रंग है ना वो। तुम इस रंग से मेरे साथ खेलना चाहते थे? हाँ, वो तो ये लो, लगाओ रंग। लगा दो। हाँ लगाओ। हाँ, वाह बालवीर, रात सोच में कि बिगड़ गया है सारा खेल मेरा, मगर तुम तो खुद ही बना रहे हो रास्ता तुम्हारे परी भयंकर की दलदल में फंसने के लिए। अरे सोच क्या रहे हो? हाँ, लगाओ रंग। लगा दो। हाँ आखिर हो रहा ये महान काम, महान तोबा तोबा की हाथों। ये तो रानी परी के परों का पंख है, मगर ये यहाँ क्या कर रहा है? तो तुम यहाँ हो भयंकर परी? बालवीर! अरे मेहर, कहाँ थी अब तक? मैं तुमसे बहुत नाराज है। ये बेचारी तुम्हारा कब से इंतजार कर रही थी कि तुम आओगे कि मैं तुम्हारे साथ होली खेलेगी, लेकिन तुम तो इसे भूल ही गए। अरे नहीं नहीं मानो, मैं मेहर को कैसे भूल सकता हूँ? मैं जानता हूँ कि मेहर मेरे साथ होली खेले बिना किसी और के साथ होली नहीं खेलेगी, इसलिए तो मैं तुम्हें कब से ढूंढ रहा था। मेहर झूठ। जाने दो बालवीर, वैसे मैं तुमसे बात नहीं कर रही हूँ। अरे तुमने अभी तो बात की। अब बालवीर को तो बताना ही पड़ेगा ना कि मैं उससे बात नहीं कर रही हूँ। होली में गुस्सा नहीं करते मेहर, मुझे माफ कर दो। और वैसे भी कहते हैं ना, बुरा ना मानो होली है। नहीं जाने देना मेहर। हाँ तो जाए ना, मैंने क्या रोका है? डाल दिया मेरे पूरे रंग में भंग, अब पड़ी है खुद की होली मनाने की। चलना मेहर, अब वैसे मुँह लटका के बालवीर और अपनी होली खराब मत कर। हाँ मैं, होली के दिन तुम दुखी हो ये मुझे अच्छा नहीं लगेगा, और इसलिए जल्दी से मेरे चेहरे को अपनी खास साली में से रंग लगा दो। बालवीर, तुम्हें मेरे स्पेशल रंग की थाली के बारे में पता है? हाँ, है? मैं कैसे बताऊं?
वो अरे मानव, ये बालवीर है, इसे सब पता है। तो ठीक है, मैं अभी अपनी थाली लेके आती हूँ। अरे परी भयंकर का गायब कर देने वाला जादू रंग तो अभी मिलाया ही नहीं मैंने मेहर के रंग में, अब होगा क्या? कर कुछ दोबा दोबा। रुको रुको मेहर, थाली लाने की क्या जरूरत है? ये रंग है ना, ये रंग मैं सिर्फ बालवीर के लिए लाया हूँ, इसे लगा दो। नहीं नहीं, मैं अपनी थाली लेके आती हूँ। अरे नहीं नहीं, लगाओ इसे। हाँ ये भी सही रहेगा, तुम्हारे बाद ये भी मुझे रंग लगा देगा। उसके बाद तुम रहोगे ही कहाँ यहाँ बालवीर, किसी और से रंग लगवाने के लिए। ठीक है, थैंक यू। सलामती चाहती हो तो हमें बताओ कि तुमने रानी परी को कहाँ छुपाया है? तुम मामूली परियां, मुझे भयंकर परी को डराने की कोशिश कर रही हो। तुम्हारे इसी घमंड की वजह से हर बार तुम हारी हो भयंकर परी। बेहतर इसी में समय नष्ट मत करो और हमें रानी परी का पता बता दो, नहीं तो इसका परिणाम बहुत बुरा होगा भयंकर परी। कमजोर परियों, भूल गई मैं थी तुम्हारी रानी और तुम सब थी मेरी गुलाम। भूल गई वो दिन, सजा मिलेगी, बहुत बड़ी सजा मिलेगी। तुम मुझे भटका रही हो भटकाती परी, इस समय इनसे लड़ना बेकार है, कहीं ऐसा ना हो कि मैं इनसे यहाँ लड़ती रहूं और ये सारी परियां उस रानी परी के पास पहुंच जाए। मुझे उसके पास जल्द से जल्द वापस जाना होगा, लेकिन जाने से पहले मैं इस पंख को भी जला दूंगी। तिलक नहीं लगाऊंगी, क्यों? पूरा रंग लगाऊंगी। लगाओ।